उर्दू टीचर के सामीन, अस्सलाम आज की वीडियो में हम बात करेंगे अदब में खैर उशर के हवाले से। अदब में खैर उर का मफहम क्या है ये जानने से कबल खैर उशर का मफहूम समझने की कोशिश करते हैं लगत में अगर देखा जाए तो खैर अच्छाई भलाई दुरुस्त खूबी वगैरह के मानों में मुश्तमिल है और शर बदी फसाद शोर हंगामा झगड़ा गुनाह बुराई और बद के मानों में इस्तेमाल होता है खैर शर का मुकम्मल दुरुस्त और कती तारीफ नामुमकिन है क्योंकि एक ही चीज मौके महल के मुताबिक खैर और शर बन सकती है मिसाल के तौर पर झूठ बोलना शर है लेकिन किसी की जान बचाने के लिए झूठ बोलना खैर है सदका देना खैर है लेकिन सदका अगर किसी को ईजा देने के लिए दिया जाए तो शर बन जाता है इस तरह किसी की बुराई करना शर है लेकिन अगर किसी बंदे को बहुत बड़े नुकसान से बचाने के लिए या किसी की साजिश को बेनकाब करने के लिए किसी की बुराई की जाए तो यह खैर बन जाता है किसी को कत्ल करना शर है लेकिन जंग में दुश्मन को कत्ल करना खैर में शुमार होता है मुख्तर ये है कि एक चीज या रवैया जो एक मौके पर खैर हो दूसरे मौके पर शर बन सकता है इसलिए खैर और शर को मुकम्मल तौर पर एक दूसरे से अलग अलग नहीं किया जा सकता मुख्तसर तौर पर हम ये कह सकते हैं कि वो तमाम काम खैर हैं जिनसे इंसानी जिस्म इंसानी रूह और माशरे को फायदा पहुँचे जिनको अंजाम देने से जमीर मुतमिन हो उन्हें खैर कहते हैं और वो तमाम आमाल जिनके अंजाम देने से इंसान को जिसमानी रूहानी और माशरती तौर पर नुकसान पहुंचे जमीर मलामत करे वो शर हैं खैर और शर को समझने के बाद अब ये समझते हैं कि अदब में खैर शर से क्या मुराद है इस दुनिया को खाले के कायनात ने कुछ इस अंदाज से तख्लीक किया है कि इसमें खैर भी है और शर भी जहाँ जहाँ खैर होगी शर भी साथ साथ होगा अदब में अगर नजर डाली जाए तो अदब में भी खैर शर की अवेजिश नजर आती है मिसाल के तौर पर जब हम कोई नावल पढ़ते है उसमें खैर और शर साथ, साथ रहते हैं बाज किरदार इंतहाई सीरत और भले होते हैं जो खैर की नुमाइंदगी करते हैं जबकि बहुत से किरदार साजिशों में मसरूफ होते हैं जो इंसानियत को नुकसान पहुँचाने के दर पे होते हैं लिहाजा ऐसे किरदार शर की नुमाइंदगी करते हैं इसी चीज को अदब में खैर शर कहा जाता है जब भी किसी नावल या अफसानों में खैर शर की अवेजिश पर तहकी की जाती है तो किरदारों को सामने रखा जाता है की कौन कौन से किरदार हक पर है वो इंसानियत के खिदमत के जज्बे से सरशार हैं, तो ऐसे किरदारों का खैर के तौर पर जायजा लिया जाता है और फिर वो किरदार जो साजिशी हूँ जो दूसरों को नुकसान पहुँचाने के दरपे हूँ उनको शर के तौर पर लिया जाता है मिसाल के तौर पर मुंशी प्रेमचंद के अफसानों में खैर शर की आवेजिश पर तहकीक की गई है जिसमे ये देखा गया है की प्रेमचंद के अफसानों में कौन कौन से किरदार ऐसे है जो खैर की नुमाइंदगी करते हैं और कौन से किरदार शर के नुमाइंदा हैं खैर शर के किरदार किस तरह आपस में नबरत आजमा होते हैं और आखिर में जीत किसकी होती है ज्यादातर अफसानों और नावलों में खैर शर की खैर को गालिब कर दिया जाता है लेकिन कुछ अफसाने व नावल ऐसे भी होते हैं जिनके आखिर में शर गालिब आ जाता है इस तरह ये खैर उर नसरी असनाफ जैसे ड्रामा मजमून कलम वगैरह के साथ साथ शायरी में भी देखे जा सकते हैं खासकर मसनबी और मरसी में खैर शर आम है जैसा कि इमाम हुसैन के मर्सियों में इमाम हुसैन खैर के तौर पर और यजीद और उसके रफका शर के तौर पर सामने आते हैं